हमारे कान में कुछ कुछ आवाज़ें आ रही हैं, लोग फुस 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 कर रहे हैं हमारी पीठ पीछे, रील बनाने वाली, रील बनाने वाली, वीडियो बनाने वाली, रील बनाने वाली। तो भैया हम हैं रील बनाने वाले, हम हैं वीडियो बनाने, हमें अक्ल है बनाने की, हमारे अंदर टैलेंट है, हमें शकल सूरत भगवान ने बहुत अच्छी दी है, ठीक है। तुम बनाओ, बनाओ ना, हम मना कर रहे हैं? मतलब हमारे टैलेंट को देख के तुम क्यों जल रहे हो? तुम भी बनाओ, रोटी पानी सब छोड़ो, पति बच्चे छोड़ो, रील बनाओ, ठीक है। बाकी शकल चाहिए और चाहिए अकल। सो तुम्हारे पास है नहीं तो जल जल के मरे मत जाओ, ठीक है। समय आए तभी मरना, और हिम्मत है तो मुंह पे बोल के दिखाओ। निशा मिश्रा नहीं छोड़ती किसी को भी, कोई एक बोलता है तो 1000 सुनता है, ठीक है। हाँ, तो पीछे में बुध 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 मत करो हमारे लिए। हाँ।